बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं आपका भाई कासिम अली और आप देख रहे हैं हमारा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल कासिम AR TV। आज फिर खिदमत में गाड़ियां लेके हाज़िर हुआ। दो गाड़ियां हैं जी, दो अदद ट्रक हैं। दोनों ट्रकों की डिटेल वीडियो में बताऊंगा इंशाल्लाह। और आजकल आपको पता है काम माशाल्लाह गाड़ियों के ठीक चल रहे हैं, किराए भी ठीक हैं, वज़न के हिसाब से। फिर आपको पता है उन्होंने भी कुछ हमसे खाना है, क्योंकि ये तो अलबत्ता जब से ट्रांसपोर्ट बनी है तब से यही सिलसिला चल रहा है कि इन्होंने यही काम रखा हुआ है कि कभी भी किसी ने ठीक तरह से इसको चलने नहीं दिया। रात को डकैत नहीं चलने देते, दिन को माशाल्लाह हमारी समझ तो गए हैं आप। तो आज इंशाल्लाह ताला जो गाड़ियाँ आपकी खिदमत में हाज़िर करूँगा, लेकिन एक बात यहाँ पे बता दूँ, गाड़ियाँ माशाल्लाह लेने वाले हज़ार हैं, सेल करने वाले भी हज़ार हैं, लेकिन उसमें दो मसले पेश आ रहे हैं कि लेने वाले जो हैं वो किश्तों वाले हैं और लंबे टाइम वाले लोग ज़्यादा हैं, और जो हमारे पास गाड़ियाँ सेल करने वाले हैं वो कैश वाले लोग ज़्यादा हैं। उसमें किश्तों वाले और टाइम करने वाले कम लोग हैं। टाइम पे वो लोग गाड़ी देते हैं जिनका पहले बिजनेस ऑलरेडी चल रहा है, किश्तों पे भी वही गाड़ी देते हैं जो अलबत्ता इस शोबे के साथ कनेक्ट हैं, जो पहले से ही इस फील्ड के साथ हैं। वो टाइम भी और किश्तों के साथ मिलजुल के गाड़ी सेल कर रहे हैं। तो जो गाड़ी एक आधी वाला है या दो गाड़ियों वाला है वो कहते हैं कैश के ऊपर ही सेल करनी है, 1 लाख कम सेल कर लो, वो बेहतर है। तो आज मैं आपके सामने दो गाड़ियां पेश करूंगा इंशाल्लाह। गाड़ियां मुकम्मल देख लें, वीडियो मुकम्मल देख लें। अच्छी बात है आप वीडियो देखें। अच्छा तो जनाबे अली ये गाड़ी देखें जी, ये गाड़ी है जी यूरो गाड़ी है, टर्बो इंटरकूलर बताई जा रही है। बात करेंगे इसके मॉडल की, तो इसका मॉडल जो है, पीछे का मॉडल जो है वो 98 मॉडल है। पाकिस्तान का कोटा जो है वो सन 2016 का कोटा है, सन 2016 का कोटा है। डंपर के अंदर ये गाड़ी है, डंपर के अंदर। और इसके बाद इसका गेयर, इंजन, हर चीज़ स्टैंडर्ड के ऊपर है। 15 लाइन है, 21 टॉप गेयर है, 15 मेरे हिसाब से उन्होंने बताया, 15-21 की लाइन बता रहे हैं। और इसके टायर आपके सामने, कंडीशन आपके सामने है, तसल्ली के साथ देख लें। मुल्तान शहर का इसको नंबर है, मुल्तान शहर का। 3 पीस में फ्रेम है। गाड़ी के अंदर 1 रुपए का काम वो बता रहे हैं कि नहीं है। गाड़ी की जो लोकेशन बताई जा रही है वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूं जी। उसके पहले जो इनकी 10 व्हीलर गाड़ी थी हमारे पास, वो अलबत्ता सेल हो गई है। तो इन्होंने फिर ये गाड़ी भी मुझे सेंड की है, डंपर, और एक गाड़ी और है, उसकी डिटेल भी मैं आपको दूंगा इसी वीडियो के साथ। और गाड़ियां भी हैं, वीडियो मुकम्मल देख लिया करें ताकि कुछ बातचीत जो है वो रह ना जाए। तो ये गाड़ी की जो डिमांड कर रहे हैं, और माजरत चाहता हूँ जी, इसका 22 टॉप गेयर है, 22-15 की लाइन है, ठीक है जी। और इसकी डिमांड 95 लाख रुपए। किसी भाई को अगर समझ में आए, 95 लाख डिमांड है कैश के ऊपर। किसी भाई को समझ में आए तो इसकी जो लोकेशन है वो हवेलियाँ हरीपुर है, हवेलियाँ हरीपुर इसकी लोकेशन है। किसी को समझ में आ जाए तो वहाँ जाके इस गाड़ी को देख सकते हैं। ये आ गई है जी दूसरी गाड़ी, गिलगित नंबर है, गिलगित नंबर। मॉडल की बात करें तो मॉडल इसका जो है वो 96 का है, 96 मॉडल है। हीनो कार्गो ये गाड़ी है, इसका भी 3 पीस में फ्रेम है, ठीक है जी। और अलबत्ता इस गाड़ी का जुगाड़ जो है नीचे वो बहुत मज़बूत है, SG का जुगाड़ है। ब्रेक स्टैंडर्ड के ऊपर है। ब्रेक मैंने पूछी नहीं है ना, उन्होंने बताई है, लेकिन अलबत्ता बाकी जो कंडीशन है वो आपके सामने है। टायरों के पॉइंट आप ख़ुद बना लें, टायर देख लें, आपको नज़र आ रहे हैं। इसकी जो डिमांड कर रहे हैं वो भी अच्छी कर रहे हैं, कंडीशन के हिसाब से और गाड़ी की टायरों के हिसाब से इसकी डिमांड ठीक है।
और इन दोनों गाड़ियों की लोकेशन एक ही शहर की है, एक ही ब्रोकर के पास है और इंशाअल्लाह ताला आपके साथ पूरा तामुन किया जाएगा। कोई भाई भी अगर मेरी वीडियो देख के मेरे थ्रू गाड़ी लेना चाहता है, उसको कमीशन में भी जो है इंशाअल्लाह रियायत मिलेगी और डिमांड के अंदर भी रियायत की जाएगी। निहायत कह लें या रियायत कह लें, यानी कमा पेशी ज़रूर की जाएगी। ठीक है जी, इंशाअल्लाह ताला थोड़े दिन और सब्र कर लें। हर गाड़ी जो ख़रीदने वाला है मैं इंशाअल्लाह उसके साथ जाऊंगा और साथ जाके इंशाअल्लाह हम गाड़ी का सौदा किया करेंगे, साथ में वीडियो भी बनाया करेंगे, वीडियो भी लगाएंगे और आपके साथ शेयर करेंगे और आप देख के एंजॉय करें इंशाअल्लाह। और इसकी डिमांड है जी 80 लाख रुपए। ठीक है जी, तो अब आ गई है जी आगे वाली, और ये वही गाड़ी है सीपी शो वाली गाड़ी है। इसकी हमने वीडियो लगाई हुई है पहले भी, आज फिर मैंने कहा कि ये मैं आपके साथ दोबारा शेयर कर दूं। ये अभी तक सेल नहीं हुई है, ये अलबत्ता मालक के पास है, ये डायरेक्ट मालक के पास है। इसका मालक जो है वो इटली में है, अलबत्ता वो अमले से तंग है जिस वजह से वो गाड़ी सेल कर रहा है। ख़ुद वो इटली चला गया है, लेकिन गाड़ी का जो अमला है, ड्राइवर है, वो उसको कोई चीज़ नहीं दे रहे। टायर आप देख सकते हैं बिल्कुल ज़बरदस्त टायर है। मेरे पास तो अलबत्ता पैसे नहीं है, अगर थोड़े बहुत भी पैसे होते 5-7 लाख रुपए भी होता तो मैंने ये गाड़ी लाजम उससे ख़रीद लेनी थी, लेकिन मेरे पास तो अलबत्ता पैसे नहीं है। मैं अब उसे जो है क्यों कहूँ कि गाड़ी मुझे दे। और अगर आप गाड़ी ये ख़रीदना चाहते हैं तो ये गाड़ी भी आपको मिल जाएगी। इसमें अगर कोई मेरे थ्रू मेरी वीडियो देख के जा रहा है तो उसके साथ बहुत ही ज़्यादा तामुन किया जाएगा, निहायत ही एहतराम के साथ उसको ये गाड़ी दी जाएगी। और इस लोकेशन जो है वो मैंने पहले भी बताई है, आज़ाद कश्मीर की इसकी लोकेशन है, आज़ाद कश्मीर की। ठीक है जी, और इस वीडियो के अंदर मैं इसका लिंक जो है वो ज़रूर शेयर करूँगा। आप इसकी मुकम्मल वीडियो देख लें और वीडियो देख के इंशाअल्लाह ताला आप फ़ैसला कर लें कि आपको 1 करोड़ वाली गाड़ी लेनी चाहिए या तकरीबन 35-40 वाली। और अलबत्ता 1 करोड़ वाली जो गाड़ी है उसने भी उतना ही रिज़क लेके आना है जितना ये तकरीबन 40-45 लाख वाली लेके आ रही है। तो फ़र्क क्या है इसमें? फ़र्क आजकल का हमारा ख़ुद का है, क्योंकि हम जो है ना जदीद टेक्नोलॉजी की तरफ जा रहे हैं, तो इस वजह से हम जो है इस पीछे वाला जो हमारा रस्म व रिवाज हैं उसको भूल गए। नया जो आजकल आ रहा है, ट्रेंड जो चल रहा है, उसके पीछे भाग रहे हैं कि चलें जी हम भी अगले जदीद दौर में चले जाएं। लेकिन खुदारा आप जदीद दौर में नहीं चले जाएं। मैं तो कहता हूं कि आप पुराने पाकिस्तान में और पुराना पाकिस्तान और पुरानी चीज़ों की कदर करें। अगर आप उसकी कदर करेंगे तो मुझे लगता है कि आप बहुत ज़्यादा मफाद हासिल कर लेंगे। ठीक है जी, तो अब हमारे पास एक और हमारे बहुत ही प्यारे भाई थे, ये बहुत अजीज़ हैं जी। इनका 10 दिन से मेरे पास ये डंपर खड़ा हुआ था, लेकिन मैंने देखा ही नहीं है। व्हाट्सएप आज मैंने दोबारा उन्होंने मैसेज किया कि आप हमारी वीडियो नहीं लगा रहे, आप और गाड़ियों की लगा रहे हैं। तो ये शेरू डंपर है जी, फार सेल है, 10 व्हीलर है और इसके अंदर इंजन गेयर जो है वो 7D का है, हिस्से निशान के हैं। स्टैंडर्ड के ऊपर ये है, बेडफोर्ड का नंबर है, पेशावर का कागजात हैं। किसी भाई को समझ में आए तो इंशाल्लाह रब्ता कर सकते हैं। ये भी आपको भरपूर तामुन के साथ गाड़ी दी जाएगी। तो आज की इतनी वीडियो थी, आने वाली वीडियो तक अपने भाई को दें इजाज़त। मिलेंगे एक नई गाड़ी के साथ, नई वीडियो के साथ। अगर कोई भाई मेरे साथ लाइव पे बातचीत करना चाहता हो वीडियो कॉल पे, तो वो मेरे साथ अलबत्ता टिकटॉक की आईडी है राय कासम अली के नाम से, तो वहाँ पे आके लाइव मेरे साथ बातचीत शेयर कर सकते हैं, गाड़ियों के मुतल्लक भी और वैसे भी चिल मस्ती के लिए भी। तो इंशाअल्लाह ताला कल मिलेंगे नई वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखें। ओके जी, अल्लाह निगहबान।